उत्तर बंगोपसागर सृष्टि है लघुचाप आगामी 24 घंटा मध्य अधिक घनीभूत हो नहीं पारे अवपातर रूप। लघुचाप प्रभाव में आज राज्य में प्रबल वर्षा नहीं पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग विभाग। आज केन्दुझर, मयूरभंज, कोरापुट और मालकानगिरी जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं ऑरेंज वार्निंग दिया जायछि। बाकी 15टी जिला को बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा पवन नहीं जारी होइछि येलो वार्निंग। बालेश्वर, भद्रक, केन्द्रापड़ा, जाजपुर, ढेंकानाल, अनुगुल, देवगढ़ और सुंदरगढ़ जिलार किछि स्थान में प्रबल वर्षिपारे। आसंता काली और परदिन सारा राज्य में वर्षा हेब। 25 तारिख में भीषण वर्षा नहीं मयूरभंज और केन्दुझर को रेड वार्निंग दिया जायछि। लघुचाप प्रभाव में 27 तारिख जाए राज्य में वर्षा लागी रहिब। एही समय अशांत रहिब समुद्र। एथिपई आज 27 जाए मत्स्यजीवी को समुद्र भितर को जिबाकू बारण करा जायछि।